तो गाइस देख सकते हैं मडगार्ड टूट चुका है। अपने हेवी पायलट कैसे क्या क्या तोड़ के लेके आते हैं, देख सकते हो। इसे बिल्डिंग करेंगे, यहाँ से टूट चुका है, देख सकते हो आप। अपने पास खुद का मशीन है, इसलिए खुद ही कुछ बनाते हैं खुद का ही। तो अपने वीडियो कैसे लगते हैं वो कमेंट में ज़रूर बताना। अच्छे लगते हो तो लाइक कमेंट और शेयर करना।